الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر أمين يا رب العالمين ثم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أمين يا رب العالمين ایک مرتبہ پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کے سیشن میں میری امید ہے کہ دو مثالیں کور ہو جائیں پہلی مثال کا تعلق سورہ انعام کی دو آیات سے ہے آیت نمبر ہے 150 اور 151 ان دونوں آیات کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے پکار کے لیے دو مختلف الفاظ استعمال کیے ہیں ایک آیت میں ہے لفظ ہلما دوسری میں ہے تعالو اگر آپ کبھی حج عمرہ کرنے کا اتفاق آپ کو اگر کبھی ہوا ہے تو آپ نے سنا ہوگا تعال یا ولد تعال یا رجل تعال یا حج تعال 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 بہت کہتے ہیں تعال لیکن تعالو کے اصل معنی آپ کسی اونچائی پر ہیں اور کسی کو اونچائی پر بلا رہے ہیں ویسے عام طور پہ اگر کسی کو بلانا ہو یا کسی کی توجہ دلانی ہو کسی بات کی طرف تو تعالی نہیں کہتے عربی میں ہلما کہتے ہیں ہلما عام حالات میں بلانے کے لیے مزے کی بات اور خوبصورت بات یہ ہے کہ قرآن کریم میں اس پہلی آیت میں قل ہلما شہداءکم الذین یشہدون ان اللہ حرم ھذا تم ایسا کرو تم اپنے شہداء کو بلاؤ ان سے کہو ہلما ادھر آنا ذرا شہداء کون ان کے ایکسپرٹ شہداء کا لفظ قرآن میں ایکسپرٹس کے لیے شاہد وہ تھا جو کسی بات میں ماہر ہو اور پھر جب وہ گواہی دے تو سب کہیں واقعی یہ صحیح بات کر رہا ہے یعنی اسی لیے شہداء قرآن کے خلاف اگر جب آیات آئی ہیں کہ تم اگر قرآن سے اتنے امپریس نہیں ہو تمہیں شک ہے کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے تو اس طرح کی ایک صورت لے آؤ وادعوا شہداءکم اپنے شہداء کو بلا لو شہداء کے معنی کیا جو لوگ آ کے گواہی دیں گواہی کون دے گا جس کی بڑی مہارت ہے شعر میں جس کو بڑی مہارت ہے عربی میں وہ جب گواہی دے گا کہ یہ اللہ کا کلام نہیں تو ٹھیک ہے اس کو بلا لو سو دس از ودعو شہداءکم یہاں کہا کہ تمہارے جو علماء ہیں جو بڑی گواہی دے سکتے ہیں ان کو بلا ان سے کہو ذرا آنا ذرا ادھر ذرا آپ سے بھی پوچھ لیں اور کیا گواہی دیں گے یہ گواہی یہ ہوگی الذین یشہدون ان اللہ حرم ھذا جو شہادت دینے کو تیار ہیں جو گواہی دینے کو تیار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فلان فلان چیز حرام کر رکھی ہے یعنی مشرکوں کے ہاں کچھ جانور انہوں نے اپنی طرف سے گھڑے ہوئے تھے اپنی طرف سے خود ہی سے بات بنائی ہوئی تھی کہ یہ فلانا جانور حرام ہے یہ حلال ہے اس کے کان کاٹ دو ایک دفعہ کان کٹ گئے تو اس کی طرف دیکھنا بھی مت اس کو نہیں ذبح کر سکتے اچھا اس کے اندر اس کے گلے میں ہم نے کچھ ہار لگا دیے ہیں جس میں ہار لگا دیے اس کو مت چھونا بڑا بڑی بری بات ہوگی اس سلسلے میں انہوں نے بہت سارے جانوروں کو چھوڑا ہوا تھا کہ اس کو چھوڑ دو اس کو ہاتھ بھی لگاؤ گے نا تو برا شگن ہوگا اللہ تعالیٰ نے چیلنج کیا کہ تم کون سے ماہر ہیں جن سے تم یہ بات لے کر آتے ہو کہ یہ گواہی دینے کو تیار ہیں کہ واقعی یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حرام ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو حرام دیا ہے کیا ہے اب جب یہ لوگ گواہی دے رہے ہیں تو یہ کیا سچی گواہی ہی ہے یا جھوٹی گواہی ہے جھوٹی گواہی ہے اپنی بنائی ہوئی بات ہے اس کا نہ کوئی سر نہ پیر نہ اس کی کوئی اصل نہ اس کی کوئی علمی بحث فأتوا بكتاب من عند الله او اثارة من علم ان كنتم صادقين اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی کتاب تو لے کر آؤ کس کتاب سے تو ظاہر کر دو کہ کیا بات کی جا رہی ہے اگر کتاب نہیں تو کوئی چھوٹا سا بچا کچا بھی لے آؤ علم میں سے کہاں سے بات لے کر آ رہے ہو او اثارة من علم اثارہ کہتے ہیں کوئی چھوٹا سا اثر بھی رہ گیا ہو کوئی ایک پھٹا ہوا پیج آدھا سا بھی رہ گیا وہ بھی لا کے دکھا دو کچھ تو دکھا دو کہ کہاں سے بات لے کر آئے ہو کوئی بیسس ہی نہیں کوئی اصل ہی نہیں بات کی اچھا اس آیت میں کہا ہلما بلاؤ انہیں آنا ذرا ادھر آپ ماہر صاحب ادھر آئیے ذرا دوسری آیت میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا قل تعالوا اتلو ما حرم ربکم علیکم ان سے کہو ان لوگوں سے کہو ادھر آنا ذرا میں تمہیں سناتا ہوں تمہارے رب نے واقعی کیا چیزیں حرام کی ہیں میں تمہیں سناتا ہوں اب میں کس کی طرف اشارہ ہے میں رسول کی طرف صلی اللہ علیہ وسلم اور جو حرام بتائیں گے وہ کیا بنی بنائے حرام ہے یا اصلی حرام ہے اصلی حرام ہے یعنی وہ سچائی کی طرف بلا رہے ہیں اور سچائی کی طرف بلانا ایسے ہے کہ انسان نیچائی میں تھا اور اس کو اونچائی کی طرف بلایا جا رہا ہے جب وہ لوگ ایک دوسرے کو بلاتے ہیں وہ تمام ایک ہی فوٹنگ پر ہیں ان میں سے کوئی اونچا نہیں کوئی نیچا نہیں جتنا وہ جاہل جتنا بلانے والا جاہل اتنا ہی بلائے جانے والا جاہل دونوں برابر ہیں
लेकिन रसूल के केस में जब रसूल बताएगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि क्या चीज़ हराम और क्या चीज़ हलाल, तो वो एक ऊंची जगह खड़ा है, उसको वहाँ से वही नज़र आती है जहाँ तुम्हें नज़र नहीं आती, तो वो तुम्हें ऊंचाई की तरफ बुला रहा है, वो तुम्हें वो चीज़ें दिखाएगा जो तुम्हें खुद नज़र नहीं आ रही थी। तो यहाँ खूबसूरती से क्या लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, तआलौ। इस आयत में एक और बड़ी अजीम हिकमत, जो असल मेरा मौजू नहीं है लेकिन क्योंकि आयत पर जिक्र हो रहा है तो कुछ एक छोटी सी बात कर दूँ। आयत का असल मौजू था क्या चीज़ें हराम हैं, मा हर्रमा रब्बुकुम अलैकुम, क्या चीज़ें तुम पर हराम हैं। अब इस आयत का अगर मुताला करें, अल्लाह तुशरिकु बिही शैअन, शिर्क मत करना, शिर्क हराम हो गया कि नहीं, समझ में आती है बात। अब मैं थोड़ा सा स्किप करके आगे पढ़ रहा हूँ, वला तख्तुलु औलादकुम मिन इमलाक, और अपनी औलाद को कत्ल मत करना गुर्बत की वजह से, हराम है कि नहीं, अच्छा हराम है, ठीक है, नहीं करना, शिर्क नहीं करना चाहिए, औलाद को कत्ल नहीं करना चाहिए, दूसरी बात। तीसरी बात, वला तक़रबुल फवाहिश मा ज़हरा मिन्हा मा बतन, बेहयाई की हरकत मत करना, ना खुलकर ना यू नो राजदारी में छुप कर, जो सामने हो जो छुपा हुआ हो बेहयाई की हरकत मत करना, वो भी हराम है, ठीक है। वला तक़तुलु नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाहु इल्ला बिलहक, ना किसी ऐसे इंसान को जिसने कुछ किया भी नहीं, इनोसेंट को क्या कहते हैं, मासूम इंसान, किसी मासूम इंसान को कत्ल मत करना, कत्ल हराम, जिना हराम, बेहयाई हराम, औलाद को कत्ल करना हराम, शिर्क हराम, ये सब चीज़ें क्या हैं, हराम है, जो नहीं करनी चाहिए। एक जो मैंने छोटी सी बात स्किप की, वो क्या की, वबिल वालिदैनी एहसानन, वालदैन से एहसान करना, बाकी तमाम काम तो ऐसे थे जो नहीं करने चाहिए। और जब आप कहें ये तमाम ये लिस्ट है उन चीज़ों की जो हराम है, हराम से मकसद क्या है, जो नहीं करनी चाहिए, जो ममनू है, जो मना है, तो तमाम चीज़ें जिनका मैंने जिक्र किया, शिर्क मना है, औलाद का कत्ल मना है, जिना मना है, किसी इंसान का कत्ल मना है, वही ममनू चीज़ें हैं ना। इन ममनू चीज़ों में दूसरी बात क्या कह दी, वह बिल वालिदैनी एहसानन, वालदैन की तरफ एहसान। मैं कन्फ्यूज, इस आयत में तो वो बातें करनी चाहिए थी जो मना है, इसमें ये बात कहाँ से आ गई कि वालदैन की तरफ एहसान, ये मना करने वाली बात है या करने वाली बात है, ये तो करने वाली बात है। ये अरबी बलागत का एक हिस्सा है जो बहुत अहम है समझने को। यहाँ ये कहा जा रहा है एहसान, बाय द वे मैंने आपसे पहले कहा था एहसान उर्दू वाला एहसान नहीं, उर्दू वाला एहसान किसी को फेवर करना, अरबी वाला एहसान आपको याद है मैंने क्या कहा था, आपका बेहतरीन सलूक, आपकी बेहतरीन कोशिश को एहसान कहा जाता है, उसे एहसान कहा जाता है। और इस आयत में है वालदैन के साथ बेहतरीन सलूक, बेहतरीन आवाज़ इस्तेमाल करना, बेहतरीन अल्फाज इस्तेमाल करना, बेहतरीन अपना वक्त उनको देना, बेहतरीन अपनी इताअत उनको देना, अपनी बेहतरीन मुस्कुराहट उनको देना, अपना बेहतरीन सब्र उनके सामने दिखाना, जो कुछ कर सकते हो बेहतरीन करो, तो वालदैन के सामने करो, माँ बाप के सामने करो। और इस आयत में एक जो जो जिस हिकमत की तरफ मैं इशारा कर रहा हूँ, अल्लाह ताला मुझे अल्फाज की वजाहत दे, आप अंदाज़ा करें हमारे दीन में तीन दर्जे हैं, एक इस्लाम का दर्जा है, एक ईमान का दर्जा है, और एक एहसान का दर्जा है। जो मुसलमान हर अमल बेहतरीन करता है वो मोहसिन है, नमाज बेहतरीन तरीके से पढ़ता है, कुरान बेहतरीन तरीके से पढ़ता है, जिक्र बेहतरीन तरीके से करता है, अल्लाह ताला की याद में हमेशा रहता है, वो उसे कहा जाता है मोहसिन, ये एहसान का दर्जा है। हर इंसान से क्या हमारे दीन में एहसान की तवक्को है, नहीं। अगर आप इस्लाम के दर्जे पर भी हैं तो आप फेल नहीं हो रहे, आप फिर भी पास हैं, समझ रहे हैं ना बात। आप जो हलाल हराम की बात की जाती है, अगर आप हराम नहीं कर रहे तो कम से कम आप मुजरिम नहीं हैं, आप गुनाह में नहीं हैं। अब ठीक है, ऊपर तरक्की के दर्जे बहुत हैं, आप एहसान तक पहुँचें वो पहुँचें, जो नहीं भी पहुँचे वो भी खैर है, कोई बात नहीं, ना भी पहुँचा तो कोई ऐसी बात नहीं, कम से कम मुसलमान तो है, हराम तो नहीं कर रहा, फ़राइज़ तो पूरे कर रहा है, समझ रहे ना बात। तो एक मुसलमान के लिए एक होता है बेयर मिनिमम, कम से कम ये हरकतें मत करना, और कम से कम ये थोड़े से काम तो ज़रूर कर लो, नमाज तो कम से कम ज़रूर पढ़ लो, ज़कात तो कम से कम ज़रूर दे दो, और ये कुछ हराम चीज़ें इनसे तो कम से कम दूर रह लो, बाकी तरक्की हो ना हो वो बात की बात है। एक बेसिक चीज़ जो जैसे हम फाइव पिलर्स भी कहते हैं, पांच जो बुनियादी उसूल हैं दीन के, उनके बारे में बात हो जाती है। लेकिन इस आयत में जो अजीम बात कही जा रही है, एक वाहिद मामला है दीन का जिसमें अगर एहसान से कम करोगे तो हराम है, ये समझने की बात है। एक मामला है दीन का जिसमें अल्लाह ताला ने यह नहीं कहा कि जो तरक्की करे वो एहसान करे बाकी भी खैर है, ना, वालदैन के साथ एहसान से एक दर्जा भी कम हराम है, इसलिए इस आयत में जिक्र है। अपनी बेहतरीन कोशिश वालदैन के साथ, ये तुम्हारी मिनिमम एक्सपेक्टेशन है,
मिनिमम, ये मैक्सिमम नहीं है. नमाज में एहसान इंसान का मैक्सिमम है, हज में एहसान इंसान का मैक्सिमम, तलबुल इल्म यानी इल्म की तलब में इंसान जो कुछ करे वो एहसान तक पहुँचे, वो एक दिन पहुँच जाए अल्लाहुम्मा जअलना मिनल मुहसिनीन, वो दूर की बात है. लेकिन वालदैन के साथ एहसान शुरू से, ये नहीं कि आप थोड़ी कोशिश कर रहे हैं, आप दुआ करें तौफीक होगी तो फिर, ना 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 ना, शुरू से एहसान, और एहसान ना हो तो हराम. सुभानअल्लाह, सुभानअल्लाह, कैसी अजीम बात कर दी अल्लाह ताला ने. इन तमाम चीज़ों में जो बेयर मिनिमम है, एहसान भी अल्लाह ताला की तरफ से एक बेयर मिनिमम है. दूसरी मिसाल है सूरह आले इमरान की, और सूरह आले इमरान में आयत नंबर है 141, وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. इन आयत का ताल्लुक, इस आयत का और इसके बाद जो पिछली आयत और अगली आयत हैं, इनका ताल्लुक है गज़वाए उहद से. और उहद आपको पता होगा, अगर आपने थोड़ी सी भी सीरत पढ़ी है, थोड़ी सी भी इस्लामी तारीख पढ़ी है, तो आपको पता है उहद जो है वो बदर जितना अच्छा नहीं गया. बदर में हमें बहुत आसानी से फतह हुई, उहद में काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा, और उहद में काफ़ी सारे सहाबा, जलीलुल कदर सहाबा शहीद भी हुए. अच्छा, इस एक तरह से एक शिकस्त कह लें, जो हमें जिसका हमें उहद में सामना करना पड़ा. उस दौरान अब जब मुसलमान हारता है जंग में, गज़बे में हारता है, तो फिर ख्याल आता है हम क्यों हारे, हम अल्लाह ताला के फौजी, हम अल्लाह ताला के नाम पर जंग कर रहे हैं, हम अल्लाह ताला के नाम पर लड़ रहे हैं, हमारे साथ रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम क्यों हारे. अब उस हार की वजह बताई जा रही है, उसके हार की बहुत वजूहात होती हैं, और उसमें भी एक हिकमत होती है. उनमें से एक हिकमत का जिक्र इस आयत में है, وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا, ताकि अल्लाह ताला मुसलमानों को, जो लोग ईमान का दावा करते हैं, उनको पाक साफ़ कर दे. मैं तर्जुमा कर रहा हूँ, ताकि उनको पाक साफ कर दे. अब इसको पहले समझ लें, फिर उसके बाद इस लफ्ज़ पे थोड़ी बहस होती है. कहने का मकसद ये है, मैंने आपसे निफाक के बारे में पहले बात की थी, मुनाफिक को आम हालात में एक्सपोज करना बिल्कुल नामुमकिन सी बात है. कब मुनाफिक अपने आप को ही ऐलान से कह देता है कि मैं मुनाफिक हूँ? मुश्किल हालात में. जंग में हारना मुश्किल हालात में से होगा. जंग में जो हारे तो किसका निफाक सामने आ गया? मुनाफिक जो थे हमारे यहाँ मुसलमानों की रैंक्स में, हमारी ही अंदर थे, लेकिन किसी को पता नहीं कौन मुनाफिक है. लेकिन इस वजह से तमाम मुनाफिक खुद ही ज़ाहिर हो गए. आपको मशहूर वाकया पता होगा कि मुसलमान फ़ौज उहद पे निकल रही है, 1000 का लश्कर निकल रहा है, और तकरीबन 300 के करीब उधर से ही वापस मुड़कर आ गए. यार उन्होंने खुद ही ऐलान कर दिया कि देखें असल में हम इतने भी ईमान वाले नहीं हैं, हमें इतना भी कॉन्फिडेंस नहीं है कि अल्लाह ताला की तरफ से मदद आएगी. आपने जो आयात हमें बताई हुई हैं कि फरिश्ते आते हैं मदद करने, वो ठीक है, आप ईमान रखें उस पर, हम घर जा रहे हैं. यानी उन्होंने अपने निफाक का खुद ही ऐलान कर दिया. अब दूसरी तरफ से बात समझें, अगर वो मुनाफिक हैं तो वो इस तरह समझें कि मुसलमान जो है, जिसको एक खालिस एंटिटी होना है, इस कम्युनिटी को साफ होना है, ईमान एक साफ शय है, उसमें एक गंदगी सी है. वो गंदगी क्या है? मुनाफिक. जब वो मुनाफिक हट गए तो एक तरह से सफाई ही हुई ना, इसे सफाई ही कहेंगे. अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तुम जंग में इसलिए हारे, इस मुश्किल में तुम्हें इसलिए डाला गया, इसका एक फ़ायदा ये था कि इसके ज़रिए अल्लाह ताला मुसलमानों को पाक साफ कर दे. पाक साफ किससे कर दे? मुनाफिकों से पाक साफ कर दे. समझ में आ रही है बात? अच्छा, अब पाक साफ करने के लिए अरबी में कई अल्फाज हैं. तकदीस है, तत्हीर है, तज़किया है. अब यहाँ पर लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है तमहीस, وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا, तमहीस का लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है. तो सवाल ये पैदा होता है कि इस ये ख़ास किस्म की सफाई है. हर लफ्ज़ की एक अपनी ख़ास नौयत होती है, उसका एक अपना अलग रंग है, हर सफाई की एक अपने ख़ास मायने हैं. तो इस सफाई के क्या मकसद हैं तमहीस के? يُمَحِّصَ اللَّهُ, ये सफाई इस्तेमाल होती है जब सोने को पिघलाया जा रहा होता है, और उसके अंदर से जो इम्प्योरिटी होती है ना सोने के अंदर, वो आप ब्रश से साफ़ नहीं कर सकते, क्योंकि वो जो सोना है उसके अंदर धंसी हुई है कहीं. वो जब तक आप सोने को पिघलाएंगे नहीं ना, तो वो पिघल कर ऊपर नहीं आएगी, उसका गंध ऐसे आसानी से नहीं निकलता. और सोने को पिघलाने के लिए भी आम सी आग नहीं चाहिए, बहुत बड़ी आग चाहिए. वो थोड़े बहुत टेम्परेचर से बात नहीं बनती, उसको बहुत एक्सट्रीम टेम्परेचर के साथ, बहुत ऊंची यानी हरारत के साथ उसको पिघलाया जाता है. फिर उसके बाद उसके अंदर जो गैर खालिस अंसर होता है उसको निकाला जाता है. अच्छा, ये लफ्ज़ इस्तेमाल करने से, इस लफ्ज़ के इस्तेमाल से बहुत खूबसूरत हिकमतें निकलती हैं इस आयत के बारे में. पहली बात तो ये कि
कोई चीज़ आसानी से साफ़ होती है और कोई चीज़ मुश्किल से साफ़ होती है। मुसलमानों की कम्युनिटी में से मुनाफिकों को साफ़ करना ये आसान किस्म की सफाई है, मुश्किल किस्म की सफाई है? ये मुश्किल किस्म की सफाई है, और इसलिए इसका कंपैरिजन सोने की सफाई से किया जा रहा है, क्योंकि सोने की सफाई, सोने को पाक करना मुश्किल काम है, खालिस सोना निकालना मुश्किल काम है। तो इसीलिए तुम्हें मुश्किल में डाला गया, क्योंकि तुम लोगों को साफ़ करना सोने को साफ़ करने के उसमें कुछ तशाबो है। अच्छा, दूसरी बात, इस मिसाल के देने से एक तरह से अल्लाह ताला ने सहाबा को सोना कह दिया। ये सहाबा की तारीफ, उनको सोने से कंपेयर किया जा रहा है ना, और इसी मिसाल को देने से मुनाफिकून को गंदगी से तशाबुहत कर दी, यानी उनकी मिसाल गंदगी की हो गई और मुसलमान की मिसाल सोने की हो गई। अब मुसलमान जो जंग में हारा, उसके दिमाग में ख्याल आ रहा है कि शायद अल्लाह ताला को हमारी इतनी कदर नहीं कि हमें फतह देता, अल्लाह ताला के हाँ हम इतने अहम नहीं थे कि हमें भी फतह मिलती, उन्हें फतह मिल गई। ये भी समझने की ज़रूरत है कि उहद के मार्के में जब मुसलमान हार रहे थे, इज़ तुसईदूना वला तलवूना अला अहदिन वर रसूलु यदउकुम फी उखराकुम, जब तुम पहाड़ी पर चढ़ रहे थे और इस खौफ से चढ़ रहे थे कि पीछे मुड़कर नहीं देखते थे, इसका भी जिक्र है कुरान में, जब चढ़ गए ऊपर तो उस वक्त अबू सुफियान जो मुसलमान नहीं हुआ था उस वक्त तक, वो पहाड़ी के नीचे खड़ा होकर बड़े ज़ोर से नारे मार रहा था और कह रहा था, देखो लात मनात उज्जा ने हमारी मदद की, तुम्हारा कौन है मदद करने वाला? अल्लाह, तुम कहते थे अल्लाह तुम्हारी तरफ है, अल्लाह हमारी तरफ है, अगर तुम्हारी तरफ होता तो तुम जीतते, हमारी तरफ है। अब हो सकता है ये बद ख्याल, ये वहम इंसान मुसलमान के जहन में भी आना शुरू हो जाए कि वाकई अल्लाह ताला के यहाँ हमारी कदर नहीं है। अल्लाह ताला ने इस मिसाल में क्या कह दिया, तुम तो मेरे नज़दीक सोना हो, तुम सिर्फ जंग हारने की वजह से ये सोचने लगे कि मुझे उनसे मोहब्बत है, तुमसे नहीं। नहीं नहीं नहीं, वली यमहिसल्लाहुल्लज़ीन आमनू व यमहक़ल काफिरीन। अच्छा, इससे पिछली आयात, व तिल्कल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन्नास वली यअलमल्लाहुल्लज़ीन आमनू व यत्तख़िज़ मिनकुम शुहदा वल्लाहु ला युहिब्बुल ज़ालिमीन। बहुत क्लियरली कह दिया, ये कुछ दिन हैं जो ऊंच नीच होते रहते हैं, कुछ दिन तुम्हें फतह होगी, कुछ दिन उन्हें फतह होगी, और इन सब का मकसद ये है कि पता तो करूं असल ईमान किस में है, और इसका दूसरा मकसद ये है कि पता तो चले कि तुम में से शुहदा कौन से हैं जिनको मैं ले लूं जन्नत की तरफ, और तीसरा मकसद कंफ्यूज मत होना, अल्लाह ताला को जालिमों से कोई मोहब्बत नहीं, वल्लाहु ला युहिब्बुल ज़ालिमीन। ये कहने की ज़रूरत थी, क्योंकि हो सकता है किसी मुसलमान के दिमाग में वहम आ जाता, उनको फतह मिली है, शायद उनसे मोहब्बत है, वल्लाहु ला युहिब्बुल ज़ालिमीन। फिर यह आयत, वली यमहिसल्लाहुल्लज़ीना आमनू, देखो मुसलमान तुम मेरे नज़दीक सोना हो, जीतो या हारो तुम तो सोना हो मेरे नज़दीक, और तुम्हारे यहाँ जो मुनाफिकून हैं वो मेरे नज़दीक गंदगी हैं, उनको तो हटाने की ज़रूरत थी। व यमहक़ल काफिरीन, और फिक्र ना करो, काफिरों को तो मैं मिटा के रख दूँगा, उनकी तुम फिक्र ना करो, वो मेरा मसला है। सुबहानअल्लाह, तो एक एक लफ्ज़ में जो हिकमतें निकलती हैं उस पर अगर इंसान गौर करे तो फिर ये बात दिल में बैठती चली जाती है कि ये कलाम अल्लाह का ही हो सकता है। इतनी गहराई में इतने छोटे लफ्ज़ से इतनी बड़ी बात कर देना इंसान के बस की बात नहीं। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरान अल हकीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयात व ज़िक्र अल हकीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।